सबसे मेन ये है। उसके बाद तुम्हारे भाई ने ये अपना चिन माउंट है, अपना चिन माउंट है, और अपना ये एक माल है उस पर रब करना है भाई, जो अपना हेलमेट पे लगेगा। और ये अपना कुछ वो है, आएंगे इसको 1 घंटे बाद लेने। तो लेट्स गो गाइस, वेट। अब इसमें अपन फ़ोन लगाएंगे और तुम्हारे को दिखाएंगे भाई क्या सेटअप। फुल तरीके से बंदे देख रहे हैं मेरे को पाजी क्या कर रहे हैं। तुम्हारा भाई यहीं से ऑर्डर देता रहा पूरा भाई वाले के ढाबा, वैष्णो रसोई। तो तुम्हारा भाई तो फिलहाल सीधा जा रहा है भाई, ये लाइन छोड़ दी तुम्हारे भाई ने फिलहाल के लिए। तुम्हारा भाई पोर्टर पे फोकस कर रहा है फिलहाल।